हम्म। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हो आप सब? तो आज की व्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ मैं सुबह के 9 बजे से। सुबह का मॉर्निंग रूटीन जो भी था वो सब ख़त्म हो गया है और खाना वगैरह खाया तो नहीं है, बना के हस्बैंड जी को खिला के वो ड्यूटी चले गए हैं। और मैं आई थी गोबर फेंकने, तो मैंने ऊपर गोबर फेंका है और रास्ते का व्यू भी मैं आपको इसमें शेयर कर रही हूँ। और आज ना मौसम कुछ इस तरह से है, देखो बारिश हो रही है रात के 10:30 बजे से ही। और देखो पहाड़ ना बिल्कुल छुप गए हैं, धुंध छाई हुई है चारों तरफ। बर्फबारी हो रही है वहाँ पहाड़ों पे, क्योंकि इतनी ज़्यादा ठंडी हवा चल रही है ना। और हम खास करना, मैं तो ऐसे ही रहती हूँ, बहुत से लोग ऐसे रहते हैं हिमाचल में, क्योंकि ठंड से बचने के लिए अपने आप को ऐसे कवर करके रखते हैं ताकि हम बीमार भी ना पड़े और काम भी हमारा डेली रूटीन जो है वो चलता रहे। तो ये जो खाली जगह दिख रही होगी आपको आगे जितनी भी, तो ये घास की है। इसको हम भेट्टी रुट्टा फाट ऐसा सब बोलते हैं अपनी लैंग्वेज में। और कहाँ कहाँ क्या बोलते हैं, प्लीज़ जहाँ से भी देख रहे हो प्लीज़ ज़रूर बताना। और जो भी न्यू है प्लीज़ सबसे पहले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। देखो इतनी ठंड में भी हम अपने काम से टाइम निकाल के यहाँ पे वीडियो बना रहे हैं, क्योंकि गांव के लोगों को ना खासकर जब वीडियो बनाते हो ना बहुत अजीब सा लगता है, अजीब सी नज़रों से ऐसे देखते हैं मुझे कि ये वीडियो बना रही है। तो अभी मतलब इतना उनको दोष नहीं दे सकते बेचारों को, मतलब उनको नॉलेज भी नहीं है इतना, और हमें भी नहीं था, ये तो हमने शौक के लिए डाल। तो अभी सुबह के 9 बज गए हैं और बारिश अभी भी लगी हुई है हल्की हल्की सी। और देखो मौसम कुछ इस तरह से है। तो ये देखो भाई, बारिश की वजह से ना मौसम कितना मतलब कोई भी जगह है कितनी साफ है। तो ये देखो गाइस, बारिश की वजह से ज़मीन कितनी साफ़ सुथरी दिख रही है, धूल मिट्टी बैठ गई है। और देखो कितना प्यारा लग रहा है, सामने का व्यू भी है। देखो मैं दिखाती हूँ अभी आपको। थोड़ी बारिश हो रही है ना, आज थोड़ी घर से बाहर निकली हूँ तो मैं दिखाती हूँ। मैं गई थी गुड़ पतराज के लिए, बताया था ना, तो वो वाला प्लांट है गुड़ पतराज का, ये वाला, ये जो ग्रीन ग्रीन है ना, ये वाला वो वाला प्लांट है। तो यहाँ से नीचे गई थी मैं ऐसे घूमते घूमते घूमते। और ये जगह पता कैसी है, मैं दिखाती हूँ आपको। रेतीली है, पाँव जरा भी इधर उधर हो जाएगा ना। तो ये देखो इस तरह से छोटे छोटे पत्थर हैं, अगर गिर जाए तो ऐसे ऐसे घूम घूम के फिर गई थी। तो वो रहा गुड़ पतराज, तेज पत्ते का प्लांट। चलते हूँ आगे। बारिश में ना मौसम कितना साफ सुथरा दिखता है ना, बिल्कुल साफ साफ। अरे मिट्ठू मियाँ गए उड़ के। ये जंगल के लिए रास्ता गया है, नीचे जगह का नाम है जंगल, वहाँ आपको खेत दिख रहे होंगे, वो गेहूँ वगैरह बीज के रखे लोग। तो ये रास्ता चला गया है नीचे, और ये इस साइड भरोला को चला गया है। भरोला तो ये हमारे पीपल देव हैं, ये देखो ये हैं पीपल देव, इनकी पूजा करते हैं लोग। और ये वो वाली घास है ना, इसको पशुओं को खिलाते हैं, बहुत जल्दी बढ़ जाती है। ये अभी काटेंगे तो 1 महीने के बाद या 2 महीने के बाद फिर काटने के लिए हो जाएगी। और ये देखो अभी जा रही हूँ भाई, बारिश भी हो रही है हल्की हल्की। तो छाता भी नहीं लेके आई क्योंकि मैं गोबर फेंकने आई थी। तो ये देखो यहाँ पे लोगों ने ना खेत बीज के रखे हुए हैं, और ये खाली रखा हुआ है, इन्होंने बीजे, इन्होंने खाली घास के लिए छोड़ दिया है इसे। तो सामने का व्यू कुछ इस तरह से देखो, चारों तरफ ना धुंध छाई हुई है, वहाँ पहाड़ बिल्कुल भी नहीं दिख रहे हैं, यहाँ दिख रहे हैं हल्के हल्के। और उस साइड तो बिल्कुल नहीं दिख रहे क्योंकि वहाँ पे बर्फबारी हो रही है। वहाँ ये जो वाइट वाइट दिख रहे हैं ना पहाड़,
इसके पीछे कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो वहाँ पे ना बर्फ़बारी हो रही है क्योंकि बहुत ही ठंडी हवा चल रही है यहाँ पे, और इसको बोलते हैं रेड़। यहाँ गर्मियों में ना यहाँ आते हैं हम, कितनी भी गर्मी हो यहाँ पे ना इतनी ठंडी हवा चलती रहती है। और ये देखो ये खेत हैं, जाके हमारे खेत वहाँ पर है जाके, वो है बगला, वो है गड़ू, ये है गड़ू, और ये है वार भरोला बेंजा टुकड़ू, और नीचे बोलते हैं जंगल। और ये सारे ना घास काटने वाले भेट्ठी बोलते हैं, रुट्टा बोलते हैं, फाट बोलते हैं हमारे यहाँ। तो ये है, और खेत ना कितने प्यारे लग रहे हैं, ये देखो बहुत ही प्यारे लग रहे हैं भाई। चारों तरफ आजकल ना हरियाली ही हरियाली होती है, तो बहुत ही प्यारा लगता है, बहुत ही सुंदर। और देखो ना ये घास कैसे पैदा हो गया, ये यहाँ छोटी है और वहाँ पे देखो कितनी बड़ी बड़ी हो गई है, और वहाँ भी बीच बीच में हो गई है ये। तो अभी चलती हूँ मैं घर, और ये मैं दिखाती हूँ ना, ये जो वाइट वाइट कलर के हैं ना खेतों के साइड साइड में, तो ये घास लगा के रखा हुआ, ये वाइट वाइट दिख रहा है ना, ये जहाँ जहाँ दिख रहा है वहाँ वहाँ पे घास लगा के रखी हुई है। ये नरम वाली घास होती है जिससे गाय दूध वगैरह बहुत ज़्यादा देती है। और वहाँ पे ये जो खाली पोर्शन है ना, ये खड्ड है, नदी बोलते हैं। जब बारिश बहुत ज़्यादा होती है, पानी होता है ना, तो ये जितनी भी खाली दिख रही है भाई, ये जितनी भी खाली, तो पूरे में पानी आ जाता है। और पहले बोलते थे कि मेरे दादाजी, हमारे जो दादा ससुर है, उनके खेत वहाँ तक थे, बहुत दूर दूर 21 या 22 जगह का नाम बताते हैं कि वहाँ पर खेत थे। और ना फ़ोन कुछ गड़बड़ कर रहा है, पता नहीं क्यों, क्योंकि आज मौसम भी ऐसा है ना। और ये सांबल का डाल है, शिम्बल बोलते हैं हमारे यहाँ, शिम्बल। इसके जो सब्जी भी बनती है, इसके ग्रीन ग्रीन जो फ्रूट फ्लावर आते हैं ना, उससे पहले, फ्लावर से पहले वो ग्रीन ग्रीन छोटे छोटे से फ्रूट बन जाते हैं, तो वो वहाँ पे है। देखो ये ब्लैक ब्लैक हो गए हैं, इसकी सब्जी भी बनती है, लेकिन हमारे यहाँ नहीं बनाते हैं। ये काम्बल का डाल है, और वो पज्जे का डाल है, देखो। और पज्जे का डाल ना, और ना बारिश तेज हो गई है, और पहाड़ों का व्यू मैंने दिखा दिया कुछ इस तरह से। आज धुंध छाई हुई है चारों तरफ, ये देखो बिल्कुल। अब घर जाएंगे और 10 बजे के करीब मैं खाना खाती हूँ, तो खाना वगैरह खाऊंगी, और फिर बस चूल्हे के पास बैठे रहेंगे या रूम में। और थोड़े मैंने स्वेटर लगा के रखी थी बनाने के लिए, देखूंगी उसे बनाऊंगी। लेकिन आज भी हाथ थोड़े ठीक नहीं है, क्योंकि मैं चली गई थी गुड़पतराज, तो जैसे मैं पेड़ पे चढ़ी तो भाई मेरे बैक में फिर से जोर की आवाज़, कड़क की आवाज़ हो गई थी, तो उसके बाद से पेन स्टार्ट हो गई थी। तो हस्बैंड जी कहते हैं कि ऐसे काम करती ही क्यों है जो जिसमें तुझे पछताना पड़े। तो भाई अब चाय भी टेस्टी चाहिए पीनी है भाई, बोलते हैं जीभा का स्वाद लगाना है, तो फिर कुछ नहीं देखते हैं कि पेन होगा तो कुछ भी होगा। तो मैं चली गई थी, और जब बाद में हस्बैंड जी को पता लगा कि मैं ऐसे गई थी, ये पेन उसकी वजह से हुई, तो वही खूब डांट पड़ी मुझे। तो बाकी ये तो हो गई अपनी बातें। और खेतों का व्यू कुछ इस तरह से, ये देखो पीछे ये यहाँ पे घास बीज के रखी हुई है, और घास ना कुछ अलग ही बीजी हुई है, यहाँ हल्की है, और वहाँ जाके देखो ये वहाँ ये यहाँ पे काफ़ी बड़ी बड़ी घास हो गई है, और बीच बीच में ऐसा हुआ है खेतों में, पता नहीं क्यों। और नीचे जंगल का भी मैं व्यू दिखाती हूँ, ये देखो नीचे जंगल के खेत भी बहुत ही प्यारे लग रहे हैं, ये देखिए। और भाई बस की आवाज़ हो रही है, क्या क्या टाइम हुआ अभी, अभी तो 9:15 हुए। तो अभी जा रही हूँ मैं घर, और ये देखो। और आजकल ना हमारा लुक कैसा है ना, मुझे पर प्यारा लगता है, बहुत ही अच्छा लुक लगता है। मैंने सोचा आज ना घर से बाहर जाऊँ मैं, क्योंकि मैंने ना कैमरे साथ से पकड़ ली, क्योंकि हाथ मेरा सुन पड़ गया है। और अपने आप को ना जैसे ना मुझे हंसते भी है कि कैसे कवर करके रखा हुआ है, मतलब। तो मैं बोलती हूँ भाई फैशन नहीं देखना है कि ऐसे ओढ़ो ऐसे ओढ़ो अच्छे लगेंगे, भाई मुझे अपने आप को ठंड से बचाना, मैं बीमार नहीं होना चाहती, क्योंकि मैं इतनी ज़्यादा मतलब पेन में रहती हूँ, बैक पेन की वजह से। तो मैं चाहती हूँ अब और चीज़ और बीमारी मेरे पास बिल्कुल भी ना आए। तो अभी घर चलते चलते करती हूँ मैं आपसे बात। तो ऐसा ही व्लॉग मेरे कुछ ज़्यादा शेयर करने को नहीं होता है। तो ये देखो ये खेतों का व्यू है, और अभी जा रही हूँ मैं घर। तो भैया अब जैसे ही घर जाने की मैं कर रही थी तैयारी, तो सामने से
पीकॉक की आवाज़ आना स्टार्ट हो गया। मोर जो है ना इस मौसम में बहुत ही ज़्यादा बहुत आवाज़ें करते हैं और बहुत ही प्यारी आवाज़ लगती है इनकी। तो मैं दिखाती हूँ, वहाँ साइड में वहाँ जो पहाड़ियाँ दिख रही है ना वो वाली, वहाँ से आ रही है। ये नज़दीक है हमारे घर के यहाँ, कैमरे में थोड़ी दूर दिख रही होगी लेकिन ये नज़दीक है हमारे यहाँ। तो वहाँ से बहुत ही प्यारी आवाज़ें आ रही हैं। शायद फ़ोन में कैप्चर नहीं हो रही होगी क्योंकि दूर है, ये सिर्फ मुझे ही सुनाई दे रही थी। ये है हमारे पीपल देव। जय हो प्रभु जी, हमारी मनोकामना पूर्ण करे जल्दी जल्दी से भाई। तो ये देखो, और नीचे ये देखो इस तरफ भी मतलब चारों तरफ में धुंध छाई हुई है। और नीचे ये देखो, ये नीचे नदी है, उधर देखो ये नदी है। थोड़ी थोड़ी आवाज़ आ रही होगी शायद पानी की। और बारिश के बाद ना मौसम बिल्कुल साफ क्लियर दिखता है, पूरा वातावरण बिल्कुल साफ होता है। ये देखिए, तो चलती हूँ अभी घर। आज के व्लॉग में यहीं पे ख़त्म करती हूँ। अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगे हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आप तक हर एक नोटिफिकेशन मिल सके। एक छोटी सी पहल करी है अपने जो भी डेली रूटीन होती है उसको बताने की। तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। बाय बाय।